गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड में सारी रेंज हमारे पास अवेलेबल है। स्टील सीरीज, एसर, हाइपरएक्स, कोर्सेयर, असूस, सारे लॉजिटेक ब्रांड में भी अवेलेबल है। और ये ब्रांड ओरिजिनल आइटम है सारा, मार्केट से ब्रांडेड आपको अपने पास सस्ता मिलेगा। जैसे ये कॉर्सेयर का K70 MK.2 SE रैपिड फायर मॉडल है। ये मार्केट में चेक करेंगे तो मार्केट में 15,000 का सेल हो रहा है और आवर प्राइस विल बी 8500 ओनली। स्टील सीरीज अपेक्स प्रो मॉडल है। इसका जो मार्केट प्राइस है वो 22,000 के राउंड है और अपना प्राइस जो है इसका 12,000 है ओनली। ऐसे ही स्टील सीरीज के अंदर ये दूसरा मॉडल है अपेक्स 3। इसका जो मार्केट प्राइस है वो 9,000 है, आवर प्राइस विल बी 4,300 ओनली। लॉजिटेक G213 मार्केट प्राइस इसका 4,000 रुपया है एंड आवर प्राइस विल बी 2,500 ओनली। ये भी मॉडल असूस में सर्विस मॉडल है जी। इसका जो मार्केट प्राइस है वो 6,000 है एंड आवर प्राइस विल बी 3,500 ओनली। एसर का प्रीडेटर एथन 500 मॉडल है जी। इसका जो मार्केट प्राइस है वो 14 से 15,000 के राउंड है और अपना प्राइस जो है वो सिर्फ 4,500 ओनली है। ये हाइपरएक्स का अलॉय ओरिजिनल मॉडल है ये। इसका जो मार्केट प्राइस है वो 9,000 के राउंड है, 10,000 के राउंड है और आवर प्राइस विल बी 5,500 ओनली। सारा आइटम जो है इनवॉइस के बिल के साथ मिलेगा दोस्तों। और ऐसे और भी गेमिंग प्रोडक्ट जानने के लिए आप जो हमारा पेज है वो फॉलो कर सकते हैं, जहाँ हमारा होलसेल स्टोर जो है वो विजिट कर सकते हैं। हाफ रेट डील्स, सेक्टर 82 मोहाली। थैंक यू।